जय भीम। जिंदा लोगों को जय भीम, नमो बुधाय, जय संविधान, जय लोकतंत्र, जय मान्यवर साहब कांसीराम। साथियों, सहारनपुर में बुलडोजर कार्रवाई पर भड़के चंद्रशेखर आजाद। 7 मई को डीएम कार्यालय घेराव का ऐलान। दलित बस्तियों को निशाने पर बनाने का आरोप भाई चंद्रशेखर आजाद जी ने लगाया है। साथियों, बहुजन समाज के हमारे क्रांतिकारी भाई सांसद चंद्रशेखर आजाद जी अमेरिका से और भारत के अंदर पहुंचे हैं। विदेशों के अंदर बाबा साहब अंबेडकर की जयंती के ऊपर जगह जगह कार्यक्रम थे, उनके उपलक्ष्य में बुलाया गया था। गुरु घरों के अंदर गुरु रविदास जी महाराज जी के तमाम विदेशों के अंदर जो हमारे साथी रहते हैं बहुजन समाज के, उन सभी साथियों ने भाई चंद्रशेखर आजाद जी को आमंत्रित किया था और विदेशों के अंदर पूरे परिवार के साथ भाई चंद्रशेखर आजाद जी गए थे। 5-7 दिन का टूर था भाई चंद्रशेखर आजाद जी का। खास बात ये थी उस टूर के अंदर कि अपने लोगों से मिलना, अंबेडकर जयंती पे अपने लोगों को समझाना, 2027 का चुनाव है उसका मैप तैयार करना, उसके बारे में लोगों को बताना है कि 2027 के अंदर चुनाव के अंदर हमें किस किस चीज़ों की जरूरत पड़ेगी, किस किस बातों के ऊपर आपको ख्याल रखना है। हमारा तमाम बहुजन समाज के बड़े बड़े जो ओहदों पर बैठे हैं, बड़े बड़े जो हमारे बहुजन समाज के साथी हैं, जो पैसे वाले हैं, सक्षम हैं, बोलने चालने में बिजनेसमैन हैं, भारत के अंदर भी उनकी अच्छी पकड़ है लोगों के अंदर। तमाम जैसे लोग जो विदेशों के अंदर रहते हैं, उन लोगों को इकट्ठा करके और पार्टी की विचारधारा और बहुजन मिशन मूवमेंट, बाबा साहब अम्बेडकर की विचारधारा के ऊपर गुरु रविदास जी महाराज जी, तमाम हमारे जितने महापुरुष हैं, उनकी विचारधारा को लेते हुए और 27 के अंदर हम चुनाव किस तरीके से जीत पाएंगे, इस मैप के ऊपर 7 दिन का विदेश के अंदर भाई चंद्रशेखर आजाद जी का दौरा था। बड़ा सक्षम, बड़ा सुंदर, बड़ा बढ़िया वहाँ का ये कार्यक्रम रहा। उसको समापन करके भाई चंद्रशेखर आजाद जी इंडिया के अंदर पहुँच गए हैं। पहुँचने के बाद सहारनपुर के अंदर जो भाई चंद्रशेखर आजाद का ही इलाका है, घर है सहारनपुर के अंदर, वहाँ पे मनुवादी विचारधारा के लोगों ने कुछ, भाई जिसके हाथों में सत्ता होती है, जिसके हाथों में पावर होती है, जिसकी राजनीति होती है, वो कुछ भी कर सकता है। सौंदर्यीकरण के बहाने अनेकों दलितों को, मतलब कि बहुजन समाज के जो लोग हैं उनको परेशान करना, उनको धन जमीन मकानों से उनको इधर उधर कर देना, उनको बेरोजगार रखना, उनका कोई काम बनने नहीं देना, नौकरी, वो ये चीज़ें तो छोड़िए, ये तो आपके लवलवास की बातें नहीं हैं। तो इस तरीके से परेशानी के अंदर बहुजन समाज को डालना, मुस्लिम समाज को डालना, ये इनकी आदत है। और इस आदत को ये वर्ण व्यवस्थावादी आदत है, ये मनुवादी विचारधारा के लोगों की आदत है ये, कि इन लोगों को हमेशा गरीब ही रखा जाए, सक्षम ना हो पाए। अगर थोड़े बहुत हो भी गए हैं तो इनकी परिस्थितियां ऐसी बना दी जाए कि ये लोग उठ ना पाएं। तो भाई मैं खबर के ऊपर आता हूं, आप सभी साथियों को कुछ बातें हैं वो बाद में करेंगे। सहारनपुर का मामला है। सहारनपुर के अंदर भाई चंद्रशेखर आजाद जी डीएम का घेराव करने के लिए बड़ा धाकड़ रूप के अंदर भाई चंद्रशेखर आजाद जी ने बहुजन समाज की दलित बस्तियों के ऊपर जाके उन लोगों से मिले हैं। मामला क्या था, वो मामला आप सभी साथियों को बताते हैं कि सहारनपुर के सर्किट हाउस रोड चौड़ीकरण के दौरान मंगलवार शाम तनाव बढ़ गया। आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और नगीना सांसद भाई चंद्रशेखर आजाद अचानक मौके पर पहुंचे और जो कार्रवाई चल रही थी उसका विरोध किया। बुलडोजर कार्रवाई जो चल रही थी उसका विरोध किया। उनके पहुंचते ही बड़ी संख्या में कार्यकर्ता सड़क पर बैठ गए और प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। स्थिति बिगड़ते देख मौके पर काम कर रहे मजदूर जेसीबी मशीन लेकर चले गए, वहां से चले गए। जिला प्रशासन वीआईपी आवागमन के मद्देनजर सर्किट हाउस चौड़ीकरण करा रहा है। बताइए, वीआईपी चौड़ीकरण करवा रहा है, गरीबों की बस्तियों को उजाड़ रहा है। गरीबों की बस्तियों को उजाड़ के या तो उनकी बस्ती बना के दो, या तो उनके मकान बना के दो, या उनका हर्जाना दो और जमीन है वो जमीन दो, तब तो बात माने। चलो तुम बनाओ भाई, तुम्हारी सरकार है, तुम्हारा सिस्टम है, तुम्हारा सौदा है। वीआईपी आवागमन के मद्देनजर सर्किट हाउस को चौड़ा करके चौड़ीकरण कराया जा रहा है। सड़क के बीच से गुजरने वाले रजवाहों के दोनों ओर किनारों की जमीन सिंचाई विभाग के अधीन है। विभाग ने इसे अतिक्रमण बताते हुए कई मकानों और दुकानों पर निशाना
लगाए थे, निशान लगाए थे। साथ ही 4 अप्रैल तक स्वयं अतिक्रमण हटाने का नोटिस भी दिया था। ये खबर वैसे मनुवादी अखबार है दैनिक भास्कर, उसकी खबर मैं बता रहा हूँ, क्योंकि अखबार जो है, मीडिया है, वो मीडिया अपने हिसाब से काम करती है, मनुवादी विचारधारा के हिसाब से काम करती है, अपनी खबर को नहीं दे रही। ये खबर मैं उस अखबार के तहत कंप्यूटर के अंदर देख के आप सभी साथियों को न्यूज़, अखबार की न्यूज़ है, उस न्यूज़ को मैं आपको बता रहा हूँ। और मैं बता के आप साथियों को ये बता रहा हूँ कि अगर आपका सत्ता नहीं है, पावर नहीं है, आपका नेता नहीं है, मुख्यमंत्री नहीं है, विधायक नहीं है, आपका सिस्टम नहीं है आपके हाथ के अंदर, तो इस तरीके से आपके साथ अत्याचार होते हैं। आरोप है कि 4 अप्रैल तक, ये मैं खबर को पूरी कर देता हूं, फिर काम के ऊपर आएंगे, बात के ऊपर आएंगे। आरोप है कि निर्धारित समय से पहले 1 अप्रैल को कार्रवाई शुरू कर दी गई थी। इस दौरान कई अनुसूचित जनजाति के परिवारों को मकानों, चबूतरों और छज्जों भी गिरा दिए गए थे। पीड़ितों का दावा है कि उनके पास जमीन के वे दस्तावेज हैं जिसमें कुल चौड़ाई 55 फीट दर्ज है, सारी चीजें कागज भी दिखाए। उनका आरोप है कि सिंचाई विभाग रजवायों को इस माप में शामिल नहीं कर रहा है और केवल दोनों पटरियों के आधार बनाकर कार्रवाई कर रहा है। ये विवाद कोर्ट तक भी पहुंचा था, जहां से यथास्थिति बनाए रखने और प्रभावितों के पुनर्वास के निर्देश भी दिए गए थे। इसके बावजूद कथित तौर पर कार्रवाई रुक रुक कर जारी रही। मंगलवार को पार्टी कार्यालय में हुई बैठक में पीड़ितों ने सांसद चंद्रशेखर आजाद को पूर्व स्थिति से अवगत कराया। इसके बाद वे कार्यकर्ताओं के साथ मौके पर पहुंचे और दलित बस्ती का निरीक्षण किया। भाई सांसद चंद्रशेखर आजाद जी खुद पहुंचे वहां पे और निरीक्षण किया, अपने पार्टी के लोगों को वहां जाके देखा। ये होते हैं असलियत में मसीहा, असलियत में दुख दर्द तकलीफ के साथी। सांसद भाई चंद्रशेखर आजाद ऐसे नहीं है भाई अपनी कोठी के अंदर बैठे रहे, जो गरीबों के अंदर अत्याचार हुए तो वहां पे गए नहीं। नहीं, भाई चंद्रशेखर आजाद जी गए हैं, बस्ती के अंदर हर एक बच्चे से मिले हैं, हर एक नौजवान जिनकी बस्तियों को उजाड़ा गया उनसे मिले हैं और उनको उनके जो वहाँ पे जो गलत काम कर रहे थे उनकी आंखों में आंखें डाल के और उनको कहा है कि यह कार्रवाई तुरंत बंद करो, बकवासबाजी नहीं चलेगी। ये तमाम वीडियो आप सभी साथी देख भी चुके हैं, आप सभी साथियों के सामने आए भी है। चंद्रशेखर आजाद ने आरोप लगाया कि दलित बस्ती को जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है। भाई चंद्रशेखर आजाद जी ने कहा है कि दलित बस्ती को जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि नाली की चौड़ाई घटाने से बरसात में जल भराव की समस्या बढ़ेगी। उन्होंने कहा है कि अन्याय करने वालों से ज्यादा दोषी वह है जो अन्याय सहता है। ये मानवता और गरिमा को कुचला जा रहा है। भाई चंद्रशेखर आजाद जी ने तमाम ये बातें कही हैं। तो भाई सांसद चंद्रशेखर आजाद जी मौके पर पहुंचे। डीएम सदर सुमेध कुमार ने सांसद के इस संबंध में जवाब मांगा। उन्होंने चेतावनी दी कि यदि यह कार्रवाई नहीं रोकी गई तो 7 मई को कलेक्टर का घेराव किया जाएगा। उन्होंने लोगों से बड़ी संख्या में आंदोलन में शामिल होने का भी आह्वान भाई चंद्रशेखर आजाद जी ने कहा कि अगर आंदोलन होता है बड़े लेवल के ऊपर तो भीम आर्मी के सभी साथी, आजाद समाज पार्टी के कार्यकर्ता इस आंदोलन को विशाल रूप में करेंगे और जो गरीबों की बस्तियां हैं उस बस्तियों को हम बिल्कुल किसी भी हालत के अंदर उनका घर हम उजड़ने नहीं देंगे। तो साथियों, मनुवादी जो लोग हैं, वर्णव्यवादी जो लोग हैं, जो सिस्टम के अंदर बैठे लोग हैं, वो लोग आपके ऊपर अत्याचार कर रहे हैं, आपका बेड़ा गर्क कर रहे हैं। एक अकेला सांसद भाई चंद्रशेखर आजाद जी आपकी आवाजों को बुलंद कर रहा है। अब ये बातें, ये तो है खबर सहारनपुर की साथियों। अब खबर के बाद में अपनी प्राइवेट बातों के ऊपर आते हैं, अपनी विचारधारा के ऊपर आते हैं। साथियों, वर्तमान के अंदर परिस्थिति बड़ी खराब है। मैं तो कहूँगा पिछले 10-11 साल से ही परिस्थिति खराब है। हमारी परिस्थितियाँ संभलने का, हमारी परिस्थितियाँ ठीक होने का नाम भी नहीं ले रही हैं और ठीक हो भी नहीं रही हैं। बहुजन समाज के जो साथी हैं, बहुजन समाज के जो लोग हैं, बेचारे बहुत कोशिश कर रहे हैं। अकेला सांसद भाई चंद्रशेखर आजाद जी बिल्कुल ताकत के साथ है, जितनी फोर्स है अपनी भीम आर्मी के साथ, आजाद समाज पार्टी के साथ आपके हक और अधिकारों के लिए भाई चंद्रशेखर आजाद जी खड़े हुए हैं। बिल्कुल मजबूत संविधान के पिलर की तरह बाबा साहब अम्बेडकर के संविधान के साथ और मनुवादियों से टक्कर ले रहे हैं। लेकिन साथियों, कब तक टक्कर लेंगे? 27 का चुनाव है। इस चुनाव के अंदर अगर हम नहीं जागे, अगर हम लोगों ने भाई चंद्रशेखर आजाद को मुख्यमंत्री नहीं बनाया, जिस तरीके से आप सभी साथी देख रहे हैं
अपने विजय भाई जो कर्नाटक है वहाँ के, जो कितना इतिहास रचा है उस भाई ने, और 108-9 सीटें जीतकर नई नई पार्टी ने इतिहास रचा है कर्नाटक के अंदर। तो भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी कह रहे हैं कि 2 साल की पार्टी अगर ये इतिहास रच सकती है तो हम लोग, हम बहुजन समाज के लोग, हम जो लोग हैं, हम क्यों नहीं इतिहास रच सकते? हम भी उस बुलंदियों को छू सकते हैं, हम भी उन चीज़ों को छू सकते हैं, हम भी वो नेता मतलब कि मुख्यमंत्री की जो कुर्सी है उस कुर्सी के ऊपर हम भी कब्जा कर सकते हैं। उस कुर्सी को हम भी, हमारे महापुरुषों की कुर्सी है, मान्यवर साहब कांसीराम के संघर्ष की कुर्सी है। तो उत्तर प्रदेश के लोग अगर इसी तरीके से काम करें तो वो कामयाबी हमें भी मिल सकती है। तो ये इस बात को भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी आप लोगों को समझा रहे हैं, हर बात के अंदर कह रहे हैं कि जागो मेरे बहुजन समाज के लोगों, जागोगे तो बढ़िया रहोगे, ना जागोगे तो कुछ भी हासिल नहीं होगा, हम बर्बाद हो जाएंगे। तो बहुजन समाज के साथियों, भाई सांसद चंद्रशेखर आज़ाद जी के साथ लगो, हमें जागना पड़ेगा, 27 की तैयारी के अंदर लगो। हर मुद्दे के ऊपर आपका भाई सांसद चंद्रशेखर आज़ाद जी अलर्ट रहता है, सावधान रहता है। ये बातें बार बार सिर्फ यही बातें क्यों कहते हैं कि जागो चंद्रशेखर आज़ाद के साथ लागो, क्योंकि मूल पॉइंट है, मूल जो बात है साथियों, मूल जो समस्या है, मूल हमारी जो बात है, उस बात को थोथे शब्दों की बजाय एक ही बात मूल हमें करनी चाहिए कि हमारे हक और अधिकारों को, हमारी आवाज़ को और हमारी ताकत को कौन बुलंद कर सकता है, कौन हमारे हक और अधिकारों को दिला सकता है। तो ये बातें हम सभी साथियों को, बहुजन समाज के लोगों को जाननी पड़ेगी, समझनी पड़ेगी, और समझ के बहुजन समाज के साथ हमें लगना पड़ेगा। बहुजन समाज के साथियों, मित्रों, हमारी परिस्थितियां हैं वो बहुत ख़राब हैं, बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, लेकिन हमें निराश नहीं होना है। हमें भाई सांसद चंद्रशेखर आज़ाद जी के साथ लग के हमें इतिहास को रचना है और 27 के अंदर हमारी सरकार बने। दुनिया कुछ भी कहते, भोंकते उनको भोंकने दो, जो कैसे करते हैं उनको करने दो, हमें उनसे कोई लेना देना नहीं। हमें हमारे मिशन की तरफ दौड़ना है, हमें भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी के साथ लग के हमें काम करना है। हमें काम करके हमारी पार्टी को हमें जिंदा करके ज़बरदस्त तरीके से घोड़ों की स्पीड के अंदर महापुरुषों की इस विचारधारा को आगे लेके जाना है। 27 का चुनाव हर हाल घड़ी में हमें जीतना है। हम सब सक्षम होंगे, जीतेंगे, हमारे सांसद विधायक बनेंगे, तब परिस्थितियां ठीक होगी। और पार्टियों ने हमें बर्बाद कर दिया है, हमारा अस्तित्व, हमारा सिस्टम सारा का सारा करा धराया हमारे अपने लोगों का। मैं बार बार फिर नाम ले रहा हूँ, आखिर के अंदर मैं बिल्कुल आप सभी साथियों को बिल्कुल नाम लेके कह रहा हूँ, हमारे लीडरों ने, हमारे नेताओं ने हमें बर्बाद किया है, किसी दूसरे ने नहीं किया। हमारे अपने ही लोगों की ऐसी की तैसी हुई है, उसी की बदौलत ये सारा का सारा खेल हुआ। मान्यवर साहब कांसीराम जी के अगर विचारधारा को जिंदा रखते, उनकी पार्टी को हम संभाल के रखते, लोगों की बातों को समझते, अपने लोगों को जोड़ते, राजनीति के अंदर राजनीति का स्वाद नहीं, राजनीति के मजे नहीं, राजनीति के पैसे, बिल्डिंग, ये प्रॉपर्टी के लिए नहीं, हमारी विचारधारा थी, हमारी एक विचारधारा कि दबे कुचले समाज को उठाना है, उस समाज को हम उन ऊंचाइयों तक लेके जाना है, उनको जो हमारी जो उनकी मूल समस्याएं हैं, जो छीनी गई हजारों सालों से, उसको उस लाइन के अंदर हमें लेके आना है। वो जो रेखा है, समानता की जो रेखा है, उस रेखा के अंदर हमें बहुजन समाज को चलाना है। लेकिन नहीं, हमारे घटिया लोगों ने स्वाद लेने, मजे लेने, आनंद लेने स्वाद चालू कर दिए, बड़े बड़े बंगले बनाने शुरू कर दिए, प्रॉपर्टी बनाना शुरू कर दिया, आनंद के साथ जिंदगी को व्यतीत करना शुरू कर दिया। उसका ही दुर्भाग्य है हमारा, जो आज हम बर्बाद हो रहे हैं। और एक बात आखिर के अंदर आप सभी साथियों को और कह देता हूं, लोकतंत्र खतरे के अंदर है, बड़ा जबरदस्त खतरे के अंदर है। जाग जाओगे तो जाग जाओगे मेरे दोस्तों, नहीं तो करते रहो, कोई खास बात नहीं है। भाई हमारा काम तो कहने का है, हमें बोलने का है, हमें समझाने का है, आप सभी साथियों को अवगत कराने का है कि परिस्थितियां बड़ी खराब हैं, जागो जागो। लेकिन उसके बावजूद भाई नहीं जागते हो, नहीं करते हो। मैं बहुजन मीडिया का, मेरी बहुजन मीडिया का मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूं, जो दिन रात आपकी खबरों को बताती है, आपको अवगत कराती है, समस्याओं को बताती है बहुजन समाज के लोगों को। तो इसलिए मैं तो एक ही कहता हूं, हमारे घटिया क्वालिटी के घटिया लीडर
जो निकम्मे लीडर हैं उन लीडरों को छोड़ो। बहुजन समाज के साथियों, एक ही साथी के साथ लग जाओ जिसका नाम चंद्रशेखर आजाद है। भीम आर्मी है, हमारे साथी के साथ लगो। आजाद समाज पार्टी को सांसद भाई चंद्रशेखर आजाद को जैसे विजय भाई कर्नाटक के मुख्यमंत्री बने हैं, इसी तरीके से उत्तर प्रदेश का भाई चंद्रशेखर आजाद को सीएम बनाओगे, तभी आपकी ये विनाशकारी परिस्थितियां ठीक होंगी। अदरवाइज कोई ठीक नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता। इसलिए चंद्रशेखर के अलावा जो भी कोई बात करता है उससे चाय पानी हुक्का सब बंद कर दो, उसको पानी भी मत पिलाओ जो बात करता है। लोकतंत्र, संविधान और आपके हक और अधिकारों को कोई बचाएगा, बच्चों को बचाएगा, आपकी शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य, जो भी आपकी हजारों समस्याएं हैं उनको सिर्फ एक ही आवाज है, सांसद चंद्रशेखर आजाद, वो तो ठीक कर सकता है। अदरवाइज किसी माई के लाल के अंदर दम नहीं है कि इन मनुवादियों से आप लोगों के हक और अधिकारों को कोई दिला देगा, कोई नहीं दिला पाएगा। हाँ, चंद्रशेखर आजाद दिलाएगा। इसलिए मैं अपील करता हूं मेरे बहुजन समाज से कि आप ज्यादा से ज्यादा संख्या के अंदर सांसद भाई चंद्रशेखर आजाद जी के साथ जुड़ें, आजाद समाज पार्टी के साथ जुड़ें, अपने लोकतंत्र को बचाएं, अपने संविधान को बचाएं। इस वीडियो में साथियों इतना है। सभी को जय भीम, जय जवान, जय किसान, जय संविधान, जय लोकतंत्र, जय मान्यवर साहब कांसीराम। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। सभी को जय भीम। जितने साथी वीडियो नहीं आ पा रहे हैं साथियों, रोज वीडियो नहीं बना पा रहे, मैं माफी चाहता हूं। मैं भी बड़ा समस्या के अंदर जूझ रहा हूँ। मेरी भी हर किसी की समस्याएं हैं। अर्थव्यवस्था की समस्या है, इधर उधर की समस्याएं, काफ़ी काम ऐसे हैं जो कर लिए हैं, उन कामों को सिरे चढ़ाना बहुत ज़रूरी है। उन सिस्टम को आगे ले जाना बहुत ज़रूरी है। घर गृहस्थी का मैटर है, हजारों समस्याएं हैं बहुजन समाज के, आप लोगों को पता है सारी चीज़ें। इसलिए रोज़ वीडियो भी नहीं बना पा रहा, इसलिए माफ़ी चाहता हूँ। सुदेश के पेपर है MSc के, वो पेपरों की तैयारियों के अंदर व्यस्त है, वो भी नहीं बना पा रही है। गुरु रविदास जी महाराज जी के आश्रम की रूपरेखा चल रही है, आश्रम बन रहा है, उस आश्रम के अंदर भी दिन रात काम करना पड़ता है। एक साथी था ने बोला, हम बोला सही तरीके से कब कमेंट आया था एक हमारे बहुजन समाज के साथी का कि अच्छे कपड़े पहन ले, अच्छी डेकोरेशन करके वीडियो बनाया कर, ऐसे मत बनाया कर। तो मैं उस साथी से कहना चाहता हूँ, उस मेरे बहुजन समाज के साथी, जब बहुजन है पता नहीं कोई दूसरा है, शेर है ना, जंगल का राजा शेर होता है। शेर कभी वो काम नहीं करता, ड्रैकलिंग नहीं करता, मेकअप नहीं करता। शेर ही होता है, हाथी होता है। मजबूती के साथ जब धाड़ लगाता है ना जंगल के अंदर, तो अच्छों की पैंट गीली हो जाती है। ठीक है, वो ड्रैकलिंग नहीं करता कि ड्रैकलिंग करके चलो ये कर लगाओ, पाउडर लिपस्टिक क्रीम लगाओ, दुल्ले की तरह सजो, अच्छी तरीके से बढ़िया HD क्वालिटी आनी चाहिए, बढ़िया कैमरा लगा। नहीं, हमारी वाणी, हमारी जुबानी हमारा हथियार है, हमें नए नक्शे से कुछ लेना देना नहीं। उस साथी के लिए मैं कमेंट कर रहा हूँ। और एक बात और, तेरे जैसे भोंपों को कोई नहीं सुनता। हमारे बहुजन समाज के साथी हैं, वो फॉलो भी करते हैं, वीडियो को शेयर भी करते हैं, हजारों फोन आते हैं हमारे साथ मेरे बहुजन समाज के। लेकिन जो कमेंट कर वो दल्ला मिलेगा कि किसी न किसी पार्टी का, उसके पिछवाड़े के अंदर मिर्च लग जाती है। जब मैं बोलता हूँ BSP का मिलेगा वो, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी ने बेड़ा गर्क किया ना हमारा, उसी का मैं नाम लेता हूँ। इसलिए वो चिढ़ जाता है कि बहुजन समाज पार्टी का है, क्योंकि हमारी ऐसी की तैसी वहीं से तो शुरू हुई है। हमें दफन तो वहीं से किया गया ना, हमारे हक और अधिक सब चीज़ों को। अब झूठे जो जयकारे लगाते तो लगाते दो, अगर किसी के दर्द होता तो होता रहे 1000 बार। मैं तो खुल के बोलूँगा, बिल्कुल धाड़ के साथ बोलूँगा। हमारा अस्तित्व, हमारा संविधान, हमारा लोकतंत्र, हमारा पूरा सिस्टम, हमारा साम्राज्य मान्यवर साहब कांसीराम जी की विचारधारा, उनका संघर्ष सारा का सारा दफन कर दिया उन लोगों ने। और आज बोल रहे हैं कि हम 5वीं बार CM बनेंगे। घर बन लेना, अपने घर के आगे पोस्टर लगा लेना, अपनी कोठियों के आगे, हम CM है, कोई नहीं रोकेगा। लेकिन लखनऊ की जो विधानसभा है उसके अंदर तो सिर्फ एक ही चेहरा जाएगा उस सीट के ऊपर, जिसका नाम सांसद चंद्रशेखर आजाद है। और किसी माई के लाल के अंदर दम नहीं है कि वहाँ मनुवादियों से टक्कर ले सके और उस कुर्सी को छीन के उसके ऊपर कब्जा कर सके। काफ़ी बातें हैं, छोड़िए इन बातों को, कुछ लेना देना नहीं। क्यों खामखा मेरा मुंह खुलवाते हो, क्यों बातें करवाते हो। इसलिए बहुजन समाज के मित्रों, हमारा
भलाई इसी के अंदर है। जितना हो सके, जितना जल्दी हो सके, बकवासवादियों को, घटिया बातों को छोड़ के हमें भाई चंद्रशेखर आजाद जी के साथ लग जाना चाहिए और उस साथी के साथ लग के अपनी तैयारियों के अंदर लग जाना चाहिए। मनुवादी लोग 1.5 साल पहले लग चुके हैं। पश्चिम बंगाल का हाल देखा आपकी आंखों के सामने। क्या देख रहे हो आप, कर क्या रहे हो? आपका सब सौदा लूटा जा रहा है। और आप, अरे यार मैं तो छोड़ यार, क्या वीडियो बनाऊं मैं, क्या वीडियो बनाऊं मैं, क्या वीडियो बनाऊं? बता, क्या मुख लेके वीडियो बनाऊं? आपका अस्तित्व लूटा जा रहा है। एक कमेंट नहीं कर सकते? बहन जी की कोई प्रतिक्रिया आई ममता बनर्जी के ऊपर जब हारी है? कोई प्रतिक्रिया आई है? किसी की कोई प्रतिक्रिया नहीं। सब अपने मजे के अंदर कुक्कड़ खा रहे हैं, मौज कर रहे हैं। ठीक है, किसी को कोई लेना देना नहीं। लेकिन हमें लेना देना है, हमारे बच्चों की नस्लों को लेना देना है। हमें हमारे संविधान, हमारी गरीबी से, गरीब लोगों से, हमें समस्याओं से लेना देना है। हमें हमारी मजबूरी है। हमारी मजबूरी को सिर्फ एक ही आवाज समझ सकती है, चंद्रशेखर आजाद। आजाद समाज पार्टी, चंद्रशेखर आजाद भाई सांसद, वही समस्या समझ सकता है। इस दुनिया के अंदर दूसरा दलितों का कोई भी चेहरा नहीं है जो आपके दर्द को महसूस कर सके, आपकी परेशानी को महसूस कर सके और आपके हक और अधिकारों के लड़ सके। इसलिए मेरे दोस्तों, मैं हाथ जोड़ के कहता हूं, लगो मेरे भाई के साथ, लगो आजाद समाज पार्टी के साथ, रच दो इतिहास। विजय यथुरुप्पा, क्या नाम है उसका, कर्नाटक वाला जो लड़का है, हीरो है, उस हीरो की तरह आप भी इतिहास रच दो। और 27 के अंदर मुख्यमंत्री, हाँ, विजय थलापति जी हैं। इस तरीके का इतिहास रचो, रच के इतिहास सांसद चंद्रशेखर, और रचो नहीं, रच दिया है। आप बस जुनून के साथ भाई चंद्रशेखर आजाद जी के साथ लगो। SC ST OBC मूल निवासी मुस्लिम भाई, हमें और किसी का कोई लेना देना नहीं, किसी का नहीं चाहिए हमें वोट। हमें SC ST OBC और मुस्लिमों का वोट चाहिए, लोकतंत्र संविधान का वोट चाहिए। और हमारा भाई चंद्रशेखर आजाद उत्तर प्रदेश का CM बनेगा। क्या बात है, सारी की सारी सीटें हमारी होंगी। बस लग जाओ, हिम्मत मत हारो, हिम्मत मत हारो, लग जाओ। सभी को जय भीम। वीडियो को शेयर कर दें ज़्यादा से ज़्यादा। सभी को नमो बुद्धाय।